हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो देखिए इस साइड पे आते हुए अभी एक गत्ते उतारे मशीन की, इसकी वायरिंग करना है। वायरिंग करने के बाद निकल जाते हैं हम अपनी दूसरी साइड की तरफ। तो चल देते हैं हम अपनी दूसरी साइड की तरफ। और हमने रास्ते से चाय ले ली थी। तो मैं और ड्राइवर मामा हमारे पाकिस्तान के हैं, ये बहुत ही प्यारी प्यारी बातें करते हैं। हम दोनों चल दिए थे अपनी साइड की ओर। और ये दो मशीनें देख रहे हैं, इसकी वायरिंग करना है। वायरिंग करने के बाद हम लोग निकल चुके थे अपने रूम की तरफ, सोनापुर की तरफ। तो टाइम भी हो गया था रूम पे जाने का, तो इसलिए हम लोग जा रहे थे अभी रूम पे। आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म होता है। इंशाल्लाह कल एक नए ब्लॉग के साथ मिलते हैं आप लोगों से। अल्लाह हाफ़िज़।